तो स्पष्ट होती रही है अरे एक एक इशू के ऊपर चर्चा हुई है एमएसपी के जैसे पंधेर साहब ने बताया कि एमएसपी के ऊपर उनका कोई पॉजिटिविटी नजर नहीं आई किसानों की ऋण मुक्ति के ऊपर बातचीत हुई है उन्होंने उसके ऊपर भी कोई जैसे पहले की तरह कमेटी बना देंगे ऐसा कर देंगे वही बातें करते रहे लेकिन जो हमने पूरा उनको समय दिया सरकार को कि हम शांतिपूर्वक ढंग से इस मने मसले का हल चाहते हैं लेकिन जो सरकार का रवैया नजर आ रहा है वो दो दिन से पहले से नजर आ रहा था चार दिन पहले से नजर आ रहा था कि देखिए एक तरफ तो बातचीत का माहौल बनाना चाह रहे हैं और दूसरी तरफ क्या कर रहे हैं कि हमारे रास्ते रोकने के लिए कितनी कितनी बड़ी बैरिगेटिंग कितने बड़े कील लगा रखे हैं तो उससे सरकार की मंशा जाहिर होती थी लेकिन मामला ये है कि देखिए जो सरकार ने हमारे साथ इतना बड़ा आंदोलन के दौरान कमिटमेंट्स किया कि एमएसपी की गारंटी का कानून देंगे और उससे पहले हमें 2018 में इन्होंने लिखित में दिया कि डॉक्टर स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करेंगे और इन्होंने अलग अलग भाषणों में ये कहा कि किसानों की ऋण मुक्ति करेंगे अगर उससे कमिटमेंट करने के बाद भी सरकार सीरियस नहीं है तो फिर ये आंदोलन है जो वो आगे बढ़ेगा हाँ मैंने वही बात कही है कि कल 10 बजे से पहले पहले हम आपस में जितनी चर्चाएं हुई हैं यहाँ देखिए एक बहुत बड़ा फोरम है सभी को अपने अपने फोरमों के अंदर ये बात बतानी पड़ेगी ना सभी साथियों को कि भाई ये मामला ये हुआ है तो जो सभी साथी फैसला लेंगे लेकिन ये जरूर है कि कल 10:00 बजे आगे बैठेंगे मजबूरी बस कोई मीटिंग सेट ही है जी सवेरे किसान आथों की नहीं अजय ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਪੋਜੀਟਿਵ ਰਹੀਏ ਪੋਸ ਦੇਖੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਦਾ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੈ ਸਰ ਰੇਟ ਕਾ ਕਿਹੜੀ ਮੰਗਾਤੇ ਸੀ ਮੇਲ ਕਿਆ ਸਭ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਐਮ ਐਸ ਐਮ ਐਸ ਪੀ ਗਰੰਟੀ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਕਮੇਟੀ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ऋण मुक्ति पर भी मतलब वो कमेटी में लाना चाह रहे हैं और डॉक्टर स्वामीनाथन की रिपोर्ट के मामले पे भी वो कमेटी में लाना चाह रहे हैं अरे भाई हमने हमारा ये था कि आपकी ही कमेटियों ने फैसला दिया हुआ है डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन ने फैसला दिया हुआ है उसको लागू करना है और अगली बात है कि आप ही के मौजूदा प्रधानमंत्री जिस समय गुजरात के मुख्यमंत्री थे उन्होंने ये उन्हीं के उन्हीं के चेयरमैनशिप के नीचे जब वो कंज्यूमर अफेयर कमेटी के चेयरमैन थे उन्हीं के अगुवाई में बनी हुई कमेटी का ये फैसला है कि एमएसपी की गारंटी का कानून दिया जाए अगर ये है ਤੋ ਹੁਣ ਹੁਣ ਨਈ ਕਮੇਟੀ ਕੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਹੁਣ ਤੋ ਉਸਕੋ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਗਰ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੋ ਕਰਕੇ ਲਈ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਨੀ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੇਵਲ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਦੀ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਦੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਵੀ ਇਹ ਸੀ ਗੱਲ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਨਾ ਕਹੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿ ਜੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਯਤ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉੱਡੇ ਹੁਣ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ